दोस्तों आखिर ऐसा क्या मिला इन लोगों को इस पानी से भरे हुए गुफे के अंदर, जिसे देख इन लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। दरअसल इन लोगों को गुफे के अंदर से पन्ने में लिपटी हुई कोई डरावनी चीज मिलती है। फिर ये लोग उस चीज को पानी से बाहर निकालते हैं। लास्ट में इस पन्ने में से कुछ ऐसी खतरनाक चीज निकली जिसे देख कसम से आपके भी रोंगटे खड़े होने वाले हैं। फिर ये लोग डरते डरते उस चीज को खोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन आखिर ऐसा क्या मिला होगा इस काली पन्ने के अंदर, ये जानने से पहले आप भी इंडियन आर्मी से प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना यार। फाइनली इस पन्ने के अंदर एक सूटकेस मिलता है जिसमें खतरनाक हथियार होते हैं।